हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम ऐसे कुछ कॉमन मेडिसिन के बारे में बताएंगे जो सामान्यतः बुखार, सर दर्द, जुकाम, गैस, खांसी, उल्टी, दस्त आदि चीज़ों में जो अपने घर पर होनी ज़रूरी है और ये इसमें यूज करते हैं। तो चलिए तो देखते हैं। पहली है पेन किलर, यानी जो शरीर में दर्द या फिर शरीर में कहीं पर भी दर्द हो रहा है तो इसके लिए जो मेडिसिन होती है आइबुप्रोफेन। दूसरी होती है डाइक्लोरोफेनेक, तीसरी एल्कोफेनेक है पैरासीटामोल। ठीक है, जो 3 टाइप्स की मेडिसिन है जो पेन होता है शरीर में उसके लिए यूज करते। दूसरी होती है फीवर, यानी जो बुखार के लिए जो अपन यूज करते हैं। बुखार के लिए 3 होती हैं, जैसे आइबुप्रोफेन, एक होती है पैरासीटामोल, एक होती है टेक्लोफिनॉन। ठीक है, हेडेक के लिए जो यूज होती है यानी सर दर्द के लिए वो होती है एस्पिरिन एंड आइबुप्रोफेन या पैरासीटामोल। ये कभी कभी कम्बिनेशन में भी आती हैं तीनों। एस्पिरिन जो एस्पिरिन होती है उसमें कम्बिनेशन में आती है, तीनों एक ही में हो सकती हैं। सर दर्द के लिए जो सामान्यतः यूज करते हैं। एक होती है नोजिया या वोमिटिंग, जैसे उल्टी के लिए या जैसे जी में चलना, एंटी इमेटिक करके जो मेडिसिन कैटेगरी की होती है वो आती है। वो होती है ओंडास्ट्रोन एंड डोमिप्राइडोन, जो उल्टी है जी में चलाना के लिए, घबराहट के लिए यूज करते। और गैस्ट्रिक एंड एसिडिटी के लिए या फिर गैस या तेजाब बने शरीर में, जलन सी महसूस हो शरीर में, उसके लिए जो मेन है वो है रेनिटिडी, पेंटाप्राजोल, ओमिप्राजोल, रेवियोप्राजोल। एक गैस के लिए एसिडिटी के लिए यूज करते हैं। और होती है डायरिया, लूज मोशन, यानी जैसे दस्त कहते हैं। दस्त के लिए कौन कौन सी होती है? लोप्रामाइड एंड लैक्टिक एसिड, बेसिलियस इलेक्ट्रिकल पाउडर। जो इलेक्ट्रिकल पाउडर आता है ORS, वो दस्त के लिए सफिशिएंट रहता है। इसके बाद होती है कोल्ड रमी। कोल्ड रमी यानी नोज एलर्जी, जैसे सर्दी, जुकाम, एलर्जी, इसके लिए एक एविल करके आती है, सिट्रानिजीन, एविल। जो 2 टाइप्स की मेडिसिन होती है ये इसमें यूज करते हैं। इसके बाद होती है कोलिक पेन या एब्डोमिनल पेन, पेट दर्द। उसके बाद डाईसाइक्लोमाइन मेडिसिन भी होती है, इसका इंजेक्शन भी होता है। मेडिसिन के लिए डाईसाइक्लोमाइन मेडिसिन होती है, वो इसमें यूज करते हैं। फिर है कफ यानी खांसी। खांसी के लिए कोई टैबलेट नहीं होती है, इसका सिरप होता है। जैसे ड्राई कफ है, सूखी खांसी है तो उसके लिए एस्कोरिल डी सिरप आता है। और फिर पेट में कोई गीली खांसी है उसके लिए गिलिटियस BMCF होता है, उसका यूज करते हैं। और इंजरी यानी चोट लग जाए, कहीं कट फट जाए, कुछ चोट लग जाए तो उसके लिए पिपोडिन आयोडीन जो वो आता है ऑइंटमेंट, उसको लगाते हैं, जो सुपीटाडीन नाम से मिलता है। और इसकी कुछ मेडिसिन भी आती हैं, जैसे एस्पिरिन का मेन इसमें यूज होता है। ठीक है, तो ये थी आज की मेडिसिन और आगे कुछ और बताया जाएगा अगली वीडियो में।